लड़कियों के कितने अधिकार उनसे छीने जाते हैं। मुझे लगता है एक लड़की का सबसे पहला उसकी जो खुशियों का अधिकार जो छीना गया वो उसके पैदा होने की खुशी छीनी जाती है। बेटा होगा तो ढोल नगाड़े बजेंगे, मिठाइयाँ बांटी जाएंगी, और बेटी हो गई तो सबसे पहला उसका अधिकार छीना गया, उसके जन्म लेने की खुशी छीन ली जाती है। अगर कोई किसी को बता भी रहा है फोन पर तो मुंह लटका के ही बताएगा कि लड़की हुई है, भले वो शब्दों में ये कह दे अरे लक्ष्मी आई है, पर वो भीतर से उसके मन में यही रहता है कि बेटा क्यों नहीं हुआ, वंश को आगे बढ़ाने वाला पैदा क्यों नहीं। तो आपने जन्म लेते एक बच्ची का सबसे पहला अधिकार छीना। अरे खुशियां मनाओ, आपके घर में भगवान ने एक लक्ष्मी कह लो, ब्रज की गोपी कह लो, भगवान ने उसको जन्म दिया तो उसका भविष्य भी भगवान ने चुन के भेजा है। और क्या मांगती है बेटी आपसे, इवन वो ये तक कहती है कि आप बड़े भाई की जो उतरन है, बड़ी बहन की जो उतरन है वो